सर मैं सत श्री अकाल जी। तो असीं uchhirodki अमने के फार्म पर आए हैं। अमना मझां दे विच मशहूर सी, झोटा भी बहुत तगड़ा सी ते सीमन महंगी दिते वीर उन्होंने। एक मझ चैंपीयन भी इन्हों को ऑल इंडिया चैंपीयन दुध के भी आ, ब्रूटी के भी आ। तो वह भी थोड़ा आप ब्लॉग में ऐड करांगे। उन्होंने आप ट्रिमिंग होगी पर फार्म से छड़ दी तो ट्रिमिंग अपनी प्रॉपर होएगी। आप 1 साल बाद दोबारा करिए। पहले 1 साल पहले आप ट्रीटमेंट बहुत ज़्यादा हम नॉर्मल ट्रिमिंग है तो माड़ा मोटा अल्सर की कितने हल्का या हल्का फुल्का तो 1-2 जानवर निकले आ, बाकी सारिया ओके ने जी। ठीक है, ट्रिमिंग अपनी होगी। आप ब्लॉग सामने आप अपलोड हो जाएगा। ठीक है जी, धन्यवाद, सत श्री अकाल जी।